नौज़ायदा बच्चे को हिचकियाँ लगना, ये किस बीमारी की अलामत है? तो जो नौज़ायदा बच्चे होते हैं, जो न्यू बॉर्न हैं, उनके अंदर हिचकियाँ लगना नॉर्मल है, उसके अंदर कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बस इस चीज़ का ख़्याल रखें कि अगर हिचकियों के साथ बच्चे का जो है वो रंगत जो है वो चेंज हो रही है, वो नीला पड़ रहा है या हिचकी काफ़ी देर तक रह रही है, तो फिर परेशानी वाली बात है, फिर अपने करीबी जो है बच्चों के स्पेशलिस्ट को दिखाएँ। नॉर्मली क्या होता है कि बच्चा जब बार-बार उसे फ़ीड करवा रहे हैं या ओवर फ़ीड करवा रहे हैं और करवाने के बाद बच्चे को फ़ौरन हटा रहे हैं, उसको बर्फ नहीं दिलवा रहे, तो उसकी वजह से बच्चे को हिचकियाँ लगती हैं, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, उसमें परेशानी वाली बात नहीं है।